आगे है, मात्र 8 गेंदों का सामना किया है और उन्होंने 18 रन बनाए हैं। বাইরে ক্যাশ নিলে 1000 টাকা কিন্তু वो के लिए 2000 रुपए का इनाम होगा बल्लेबाजी करने वाली टीम के लिए। ये चले कृष्ण, बड़ा हिट, हेलीकॉप्टर 6 रनों के लिए। चार मारो छक्का मारो फैलो देखी विकेट, दुर्गापुर आज धमाका क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट। कृष्णा सातपुते नाम का तूफान सोलापुर कुर्डुवाड़ी महाराष्ट्र से वेस्ट बंगाल में क्या स्ट्रोक खेला कृष्णा ने। हेलीकॉप्टर